इसमें सारे फ्रीज़र की डिटेल्स हैं। ये हमने सेंसर पे लगाया हुआ है। ये सारे सेंसर की वैल्यू शेयर शो कर रहा है। फ्रीज़र रूम की टेम्परेचर इस वक्त ही चल रहा है हमारे पास, आप देख सकते हैं डिस्प्ले पे। इसी तरह हमने मेन लोड पे चेक कर लेते हैं कि हमारा क्या क्या चीज़ ऑन है। फ्रीज़र कंप्रेसर ऑन है, फ्रीज़र फैन लो ऑन स्टार्ट है। इसी तरह हम सब चीज़ें आपको दिखा देता हूँ डिस्प्ले पे। डिस्प्ले मोड पे दिया हुआ है आइस मेकर, हीटर, ये सारे ऑफ बता रहे हैं। इसका मतलब ये कोई भी ऑप्शन इस वक्त काम नहीं कर रहा। हमारा फ्रिज है, फ्रिज ओपन है, यानी फ्रिज अपना सही काम कर रहा है। ये हमारा चेक लिस्ट है। फ्रीजर सेंसर ऑन है, फ्रिज का फर्स्ट सेंसर ऑन है। इसी तरह जितने भी इसके सेंसर हैं वो सारे बता रहा है हमें ना। डिफ्रॉस्ट सेंसर भी ओके इसका बिल्कुल। जब तक ये लाइट बिलिंग कर रही होती है जिसका मतलब ये अपनी जेल को सही वर्किंग कर रहा होता है। इसके नीचे कंप्रेसर है। कंप्रेसर सही चल रहा है, इसका ना बिल्कुल भी, इसका फैन है बिल्कुल सही चल रहा है। आप चाहें तो इनको मोबाइल के ज़रिए भी इस कंप्रेसर को ऑफ कर सकते हैं। ये लो, हम उसको ऑन एंड ऑफ भी कर सकते हैं। सारा कंट्रोल हमारे मोबाइल में दिया हुआ है इस डिवाइस के ज़रिए। नीचे कंप्रेसर ऑन है, यहाँ पे मेन सप्लाई इसका ऑन किया हुआ डिस्प्ले पे, इन्वर्टर कार्ड पे। ये जो लाइट इसकी दी हुई ना एलईडी लाइट, ये इसका मेन पीसीबी है।